Hello again, boys and girls. Here I am yet with another video in my car talking about motorcycle gloves. तो motorcycle gloves क्यों important है and why you should buy them right off the bat whenever you buy your motorcycle and you buy your helmet. तो आपको उस टाइम ही आपको ग्लव्स खरीदना चाहिए. और किस तरह के ग्लव्स खरीदने चाहिए? It should be ideally fully leather, made of full leather, है ना. ये पूरा लेदर कंस्ट्रक्शन है. कंप्लीट ग्लव्स इज ऑफ लेदर कंस्ट्रक्शन. देयर इज़ नो मैश. ठीक है. एयर पासिंग के लिए यहाँ पे परफोरेशंस हैं जो कि एनफ रहता है. गर्मियों में भी मुझे इसमें कोई मुश्किल नहीं हुई है. राइट. लेदर कंस्ट्रक्शन है तो एब्रेजन रेजिस्टेंस है. राइट. सेकेंडली नकल प्रोटेक्शन होना चाहिए एंड द SPS नॉक्स स्लाइडर. ओके. ये तीनों अगर आपको किसी ग्लव्स पे मिलते हैं तो प्लीज़ फर्स्ट बाय दैट ग्लव्स. उसके बाद आप फुल गॉन्टलेट लो, 10,000 के ग्लव्स ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता. बट एटलीस्ट गेट अ बेसिक ग्लव्स विद दीज 3 थिंग्स. ओके. थैंक यू सो मच.